नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनलमध्ये आपले शिंदे मॅडम आपलं पुन्हा एकदा मनापासून स्वागत करत आहे आज आपण इयत्ता नववीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीची द्वितीय घटक चाचणी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकूण वीस गुणांची आहे आणि ही सोडवण्यासाठी आपल्याला एक तासाचा वेळ हा दिला जाणार आहे यासारख्या इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील तर मित्रांनो आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट अवश्य पहा त्यानंतर आपल्याला हा व्हिडिओ उपयोगी वाटला तर व्हिडिओला लाईक करा आणि आपल्या मित्रांनासुद्धा शेअर करा यानंतर आपल्याला कोणत्या विषयाची प्रश्नपत्रिका हवी ते मला कमेंट करून सांगत चला इयत्ता नववी विषय हिंदी द्वितीय घटक चाचणी प्रश्न पहिला निम्नलिखित पढ़कर पडकर के अनुसार कृती कीजिए के या ठिकाणी एक कविता दिलेली आहे ती आपण वाचायची आणि त्यानंतर त्यावर आधारित कृती पूर्ण करायची सयानो के काम चार काम लिखने हैं अधिक से अधिक मेहनत करना, राम रामनाम का सुमिरण करना सदैव सही मार्ग पर चलना और चार परोपकार में अपना सर्वस्व नौछावर करना इस तरह से पूरी करनी है अगला प्रश्न उत्तर लिखिए अपना शीश इनके सामने इनके लिए आगे करना चाहिए तो इसकी प्राप्ति होगी जवाब अपना शीश परोपकार के लिए आगे रखेंगे तो इस ईश्वर की प्राप्ति होगी ख बड़ों के द्वारा दी गई सीख जवाब बड़ों के द्वारा दी गई सीख हमें सदैव सही मार्ग पर चलना और मान सम्मान बनाना बनाए रखना सिखाती है अगला हाथ शब्द पर कोई एक मुहावरों लिखकर उसका वाक्य में प्रयोग कीजिए हाथ लगाना स्पर्श करना वाक्य मयूर ने पैसे को हाथ लगाया अगला प्रश्न दूसरा निम्नलिखित पद्यंश पढ़कर सूचनाओं के अनुसार कृतिया कीजिए आकृति पूर्ण कीजिए मांडवी दी घर की घंटी बजाती तो ये तीनों लपप कर दरवाजा खोलने दौड़ते सोनू मोनू और पीयूष अगला निम्नलिखित वाक्य किसने किससे कहा ये सोनी ये सोनू को क्या हो गया पीयूष ने दादी से कहा दो सोनू को दुख होगा दादी ने पीयूष से कहा तीन निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए निचेष्ट स्थिर अचल निचल स्तब्धता स्थिर रहना अगला निम्नलिखित वाक्यों में प्रयुक्त अवयव ढूंढकर उसका भेद लिखिए एक हेमंत ने लड़की की ओर इशारा कर कहा प्रश्नार्थक वाचक वाक्य दो आज जनता और शासक को एक साथ कार्य करने की आवश्यकता है संकेत वाचक वाक्य व अर्थ के आधार पर वाक्यों का नाम लिखिए एक आपकी यात्रा मंगलमय हो इच्छाबोधक वाक्य दो अब शायद सिरचन न आए निषेधवाचक वाक्य अगला कोष्टक में दी गई सूचना के अनुसार वाक्यों का काल बदल कर लिखिए एक दिनेश चीक बनने आता है पूर्ण भूतकाल कीजिए दिनेश चीक बनाने आया था दो सामने से एक कार आई अपूर्ण भूतकाल की जे सामने से एक कार आई थी अशा प्रकारे विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता नववीची हिंदी विषयाची द्वितीय घटक चाचणीची प्रश्नपत्रिका चालू शैक्षणिक वर्षाची आपण सोडवलेली आपल्याला हा व्हिडिओ नक्कीच उपयोगी ठरणार आहे यासारखे नवनवीन व्हिडिओ पाहण्यासाठी डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट पहा त्याचबरोबर आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेलायकोनवर क्लिक करा थँक्यू फॉर वॉचिंग प्लीज सबस्क्राईब